दोस्तों, क्या आपने कभी सोचा है कि अगर जंगल में कपकेक की बारिश होने लगे तो क्या होगा? कैसे जानवर खुश होंगे और कौन सबसे ज्यादा कपकेक खाएगा? तो आज की हमारी मीठी और मजेदार कहानी है चिंकी गिलहरी का कपकेक जंगल। एक ऐसी कहानी जो सिखाती है कि मिलजुल कर किया गया काम हमेशा सबसे मीठा फल देता है। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं ये स्वाद भरी कहानी सिर्फ टाटावत टून्स पर। हरे भरे जंगल के बीच में एक प्यारा सा घर था। वो घर था चिंकी गिलहरी का। चिंकी को दो चीजें बहुत पसंद थी, मिठाई और मेहनत। सुबह से शाम तक वो जंगल के पेड़ों से फल इकट्ठा करती, बीज जोड़ती और फिर अपने छोटे से ओवन में केक बनाती थी। एक दिन चिंकी आसमान की ओर देख रही थी। पत्तों के बीच से सूरज की किरणें झांक रही थी। वो मुस्कुराई और बोली, काश पूरा जंगल कपकेक से भर जाए। हर पेड़ पर एक एक कपकेक लटकता हो। उसी वक्त उसके दिमाग में एक आइडिया आया। क्यों ना मैं एक कपकेक फेस्टिवल रखूं, जहां हर जानवर आए, मस्ती करे और कपकेक खाए। वो खुशी से उछल पड़ी। हाँ, यही करूंगी। और उसी शाम से उसने तैयारी शुरू कर दी। अगली सुबह चिंकी ने सबको बुलाया। शेरू सिंह, गोलू हाथी, टिंकू तोता, भोलू भालू और किट्टू लोमड़ी। वो सब उसके पेड़ के नीचे आए। चिंकी बोली, दोस्तों, मैं एक कपकेक फेस्टिवल करने वाली हूँ। शेरू सिंह ने भौहें उठाईं। कपकेक क्या होता है, गिलहरी रानी? टिंकू बोला, मीठा होता है, लेकिन मुझे ज्यादा मीठा नहीं पसंद। भोलू हंस पड़ा, मुझे तो बहुत पसंद है। पूरे जंगल के लिए बना दे, चिंकी। गोलू हाथी ने सूंड उठाकर बोला, अगर मदद चाहिए तो बताना, मैं लकड़ी लाऊंगा। चिंकी मुस्कुराई, धन्यवाद दोस्तों, पर मैं सब खुद बनाऊंगी। मैं सबको सरप्राइज देना चाहती हूँ। सबने हंसते हुए कहा, ठीक है। और फिर शुरू हुई चिंकी की मेहनत। उसने जंगल के शहद से शुगर बनाई, बादाम और अखरोट से बैटर तैयार किया, फलों से रंग निकाले और जामुन के रस से गुलाबी कपकेक बनाए। पूरा जंगल उसकी खुशबू से महक उठा। पक्षी ऊपर से झांक रहे थे। वाह, क्या खुशबू है! त्योहार वाला दिन आया। जंगल सज चुका था। पेड़ों पर रंगीन रिबन, फूलों की माला और हर कोने में छोटे छोटे दीपक जल रहे थे। सब जानवर उत्साहित थे। आज चिंकी के कपकेक मिलेंगे। लेकिन तभी धड़ाम, चिंकी का छोटा ओवन फट गया। धुआं उठने लगा। उसने दौड़कर देखा। सारे कपकेक अधपके रह गए थे। ओह नहीं, चिंकी घबरा गई। अब क्या करूं? उसकी आंखों में आंसू आ गए। तभी किट्टू लोमड़ी आई। अरे अरे, अब क्या करेगी गिलहरी रानी? लगता है कपकेक नहीं बन पाएंगे। वो मुस्कुराई, जैसे किसी और की मुसीबत में मजा आ रहा हो। चिंकी चुप रही। वो जानती थी, मजाक से कुछ नहीं होगा। जब बाकी जानवरों को पता चला कि चिंकी का ओवन टूट गया है, सब दौड़कर उसके पास आए। शेरू सिंह बोला, चिंकी, हम सब तेरी मदद करेंगे। गोलू बोला, मैं लकड़ी लाता हूँ, हम आग जलाकर बेक करेंगे। भोलू बोला, मैं बैटर फेंटूंगा। टिंकू बोला, मैं पेड़ों से शहद लाऊंगा। चिंकी की आंखों में चमक आ गई। तुम सब मेरे लिए ये करोगे? सब बोले, दोस्ती में ये भी कम है क्या? और फिर जंगल में शुरू हुआ कपकेक मिशन। गोलू ने लकड़ियां तोड़ी,
भोलू ने बैटर मिलाया, टिंकू ने शहद डाला, शेरू ने आग जलाकर ताप बनाया और चिंकी ने अपनी छोटी छोटी पंजों से कपकेक सजाए। धीरे धीरे सुगंध पूरे जंगल में फैल गई। हर किसी की आंखें चमक उठीं। जब कपकेक तैयार हुए, उनकी खुशबू इतनी लाजवाब थी कि पेड़ों की पत्तियां तक मीठी लगने लगी। भोलू ने पहला कपकेक उठाया। वाह, ये तो जादू है, शेरू सिंह बोला। इसका नाम होना चाहिए कपकेक जंगल। सब हंस पड़े। टिंकू तोता बोला, अब तो ये जंगल भी मीठा लगने लगा। अचानक बादल छाए और हल्की हल्की बारिश शुरू हुई। लेकिन ये कोई आम बारिश नहीं थी। बारिश में शुगर पाउडर और चॉकलेट की बूंदें गिर रही थी। जंगल के पेड़ कपकेक जैसे दिखने लगे। फूलों से क्रीम टपक रही थी और हवा में स्ट्रॉबेरी की खुशबू फैली थी। रात को जब सब जानवर एक साथ बैठे थे, शेरू सिंह बोला, चिंकी, आज तूने हमें सिखाया कि असली मिठास दोस्ती में है। गोलू बोला, और मेहनत का स्वाद सबसे लाजवाब होता है। भोलू ने मुंह पोंछते हुए कहा, अब तो हर साल कपकेक फेस्टिवल होगा। टिंकू बोला, हाँ, और मैं सजावट का काम लूंगा। चिंकी मुस्कुराई। दोस्तों, कपकेक बनाने का असली मजा तो तब आया जब हम सबने मिलकर किया। सबने तालियां बजाईं और आसमान की ओर देखा, जहां शुगर पाउडर से बना इंद्रधनुष चमक रहा था। जब सब मिलकर काम करते हैं तो असंभव भी संभव बन जाता है। सच्चे दोस्त वही होते हैं जो मुश्किल में साथ दें। मेहनत और सहयोग से हर काम मीठा बनता है। दूसरों की मदद करना सबसे बड़ी खुशी है। 5 असली जादू दोस्ती और प्यार में छिपा है। दोस्तों, इस कहानी से हमें ये सीखने को मिलता है कि अगर हम सब मिलकर किसी काम को करें, तो वो काम सिर्फ सफल ही नहीं, मीठा भी बन जाता है। अगर आपको ये कहानी अच्छी लगी हो, तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल टाटावत टून्स को सब्सक्राइब करना न भूलें।